दोस्तों ये लड़का अपने अनोखे जादू से सामने खड़े बाइक की नंबर प्लेट चेंज कर देता है। तभी ये लड़का आकर अपनी बाइक लेकर जाने लगता है। तभी ये लड़का कहता है, अरे तुम किसकी बाइक पर बैठ रहे हो? तो ये लड़का कहता है, भाई ये तो मेरी बाइक है। फिर ये लड़का कहता है, एक बार नीचे उतरकर इसके नंबर देख लो। तब ये लड़का बाइक के नंबर देखकर कहता है, अरे मेरी बाइक के नंबर तो 4808 था, ये नंबर कैसे बदल गया? तब ये लड़का कहता है, अरे भाई 4808 वाली बाइक तो पास में खड़ी है। फिर ये लड़का कहता है, अबे तेरा दिमाग खराब है क्या? कल ही मैंने ये नई बाइक खरीदी है, रामजादे तूने ही नंबर प्लेट बदली होगी। फिर ये लड़का तो उसे नंबर की कॉपी बताकर बाइक लेकर चला जाता है। तब ये लड़का उसका पीछा करने लगता है। इधर ये लड़का तो 85 रेट के 85 कर देता है। तभी ये लड़का इसे देख लेता है। फिर ये लड़का आकर कहता है, साले 500 रुपए वाले प्लेट 50 रुपए करके बड़े मजे से खा रहा है। तब ये लड़का कहता है, भाई आप ये बात किसी को मत बताना, मैं अभी आपकी बाइक के नंबर प्लेट चेंज कर देता हूँ, तब तक आप 50 की जगह 500 रुपए वाले प्लेट 50 रुपए करके बड़े मजे से खा रहा है, 500 करके आ जाओ। फिर ये लड़का तो ठेले पर जाकर रेट चेंज करने लगता है। लेकिन अब जो हुआ उससे पहले भोलेनाथ के सच्चे भक्त हो तो लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव लिख दो। फिर जब ये लड़का रेट चेंज कर रहा होता है तभी ये ठेले वाला उसे पकड़ लेता है।